सो गाइस, ये रहा वो वाला माइक जो मैंने ऑनलाइन अमेजोन से परचेस किया था। और उसके बाद यहाँ पे आप ये वाला कनेक्टर देख सकते हैं जो आपको फ़ोन के साथ आता है, जिस फ़ोन में आपको 3.5 mm जैक नहीं मिलता। ये इसके साथ आप हेडफोन और माइक को कनेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे ये रहा फ़ोन Xiaomi का 11 लाइट एनी 5G फ़ोन। तो इनमें से इन तीनों चीज़ों में से एक भी चीज़ में प्रॉब्लम नहीं थी। और अगर आप इस फ़ोन को लेने के बारे में सोच रही तो बिल्कुल ले लेना, क्योंकि ये एकदम तगड़ा फ़ोन है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि मेरी क्या गलती थी जिसकी वजह से माइक इसमें फ़ोन में सपोर्ट नहीं कर रहा था। और अगर आपके पास भी कोई ऐसा फ़ोन है जिसमें आपको 3.5 mm जैक नहीं मिलता और उसके बाद आपका एक्सटर्नल माइक भी उसमें सपोर्ट नहीं करता, तो इस वीडियो को ध्यान से देखना। तो सिंपली मैं यहाँ पे मोबाइल को ओपन करता हूँ और यहाँ पे रिकॉर्डर मैंने ऑन कर लिया है। उसके बाद आपको अगर माइक कनेक्ट करना होगा तो आप क्या करोगे, सिंपली इस कनेक्टर को यहाँ पे फ़ोन में लगा दोगे। कनेक्टर मैंने सक्सेसफुली यहाँ पे लगा दिया। और उसके बाद आप क्या करोगे, माइक के यहाँ पे इसको यहाँ पे लगा दोगे। और उसके बाद मैं आपके सामने यहाँ पे प्ले करूँगा और ऑडियो रिकॉर्ड होती है या फिर नहीं ये देखूँगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ऑन कर दिया और यहाँ पे मैं आपको सामने बोल के दिखाऊंगा हेलो हेलो हेलो। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑडियो रिकॉर्ड नहीं हो रही है, यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं। अब इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देखते हैं कि इस प्रॉब्लम को हम कैसे सोल्व कर सकते हैं। और इसका सॉल्यूशन एकदम इजी सॉल्यूशन है। तो आपने यहाँ पे ये जो कनेक्टर लगाए उसको आपको सिंपली एक बार निकाल लेना है और कनेक्टर को इस वाले यहाँ पे टाइप सी पिन पे ध्यान से देखना है। इस साइड पे आपको यहाँ पे जिगजैग वाला यहाँ पे डिजाइन देखने को मिलेगा और इस साइड पे आपको प्लेन डिजाइन देखने को मिलेगा। अगर आपको इसमें समझ में नहीं आ रहा तो मैं यहाँ पे साइड पे आपको फोटो लगा के दिखा दूंगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जिगजैग वाला डिजाइन है और यहाँ पे प्लेन है। तो जो जिगजैग वाला डिजाइन है उसको आपको ऐसे नीचे रखना है और फोन को ऐसे सीधा रखना है। और उसके बाद जिगजैग वाला डिजाइन को यहाँ पे नीचे रख के आपको ऐसे पिन को यहाँ पे लगा देना है। लगा दिया। उसके बाद फिर से हम यहाँ पे ऑडियो रिकॉर्ड करेंगे और देखेंगे अब हमारा ऑडियो रिकॉर्ड होता है या फिर नहीं। तो हमने यहाँ पे चालू कर दिया और अब मैं इसमें बोलूंगा हेलो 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 हेलो। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा ऑडियो एकदम क्लियरली इसमें रिकॉर्ड हो रहा है। तो बस यही इसका सिंपल सॉल्यूशन था। और अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आ रही थी तो आप इस टाइप से यहाँ पे इस ट्रिक का ट्राई कर सकते हो, तो 100% आपका ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। तो अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो अब मैं आपको यहाँ पे ऑडियो भी सुना दूंगा। तो ये पहले वाला ऑडियो यहाँ पे प्ले करूंगा। देखिए इसमें कुछ भी रिकॉर्ड नहीं हुआ था। और अब ये रहा दूसरा वाला ऑडियो कर दिया और अब मैं इसमें बोलूंगा हेलो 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 हेलो। तो यहाँ पे सो गाइस, आज के वीडियो में बस इतना ही था। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, तो तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।